देखिए खतरनाक इसलिए है कि जब क्योंकि सांस आपको नाक से लेने या मुंह से आपको जो ऑक्सीजन तो चाहिए पूरी बॉडी में, अगर हमें ये प्रॉपर नहीं मिलेगा तो हमारे जितने भी बॉडी के ऑर्गन्स हैं उनमें सब में जो है आगे चल के ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाएगी। या फिर जो है गले में आपने देखा होगा कि गले में अगर कोई किसी तरह का रोग है, कोई अंदर से टॉन्सिलाइटिस है या कुछ और है, ये भी जो है कई बार इसके साथ जुड़ते हैं। कुछ रोग आपने सुने होंगे जिससे कि स्लीप एपनिया हो जाता है, लोगों को रात को सोते समय सांस पूरा नहीं आता, आगे चल के हार्ट की प्रॉब्लम उनको हो सकती है और कई प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो खतरनाक तो होता है, लेकिन खतरनाक तब होता है ये कि जब खर्राटे जब आपको आ रहे हैं उस समय ऑक्सीजन का फ्लो कम हो जाए, तो उसका ध्यान रखना जरूरी है। फिर आगे चल के ये बीमारी जो है स्लीप एपनिया में बदल जाती है।